आशुतोष सिंह, जिलाध्यक्ष, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी, सरकारी तंत्र में व्याप्त भ्रष्टाचार को उजागर करते हैं। स्वतंत्र पत्रकार आनंद सिंह के साथ उनका साक्षात्कार। किसी ने आपको जान से मारने की धमकी दी है, क्या ये बात सही है? 21 तारीख को लगभग 12:54 पर हमको धमकी मिला है। उससे 2-3 मिनट पहले 2 मिस कॉल आया हुआ था। उस समय हम सदर हॉस्पिटल के आईसीयू उसी के बाहर में हम लोग मरीज लोगों से हम बात कर रहे थे। उसी समय कॉल आया। उन्होंने कहा कि तुम आशुतोष सिंह बोल रहा है, तो साला हरामी, तुम ही एक रोहतास जिला में जिला अध्यक्ष है कि हमेशा कभी नगर निगम में के सवाल पर बोलता है, कभी हॉस्पिटल सरकारी में बोलता है, कभी यूरिया खाद पर बोलता है, कभी दारू पर बोलता है। तो हमने कहा कि सर, हम किसी का अगर हम साथ दे रहे हैं, आम जनता का कोई समस्या पर हम बोल रहे हैं, तो क्यों मने नाराज हैं? तो साला तुम ही एक गरीब का मसीहा बना है। उनको लास्ट चेतावनी दे देते हैं, अगर आज के बाद कोई मुद्दा पर आवाज उठाया तो तुम्हारा हमेशा के लिए तुम्हारा आवाज बंद कर दिया जाएगा, तुम्हारा कभी भी जान मारा जा सकता है। एफआईआर भी आपने दर्ज कराई है? एफआईआर दर्ज के लिए तुरंत हमें न्यायालय में अधिवक्ता भी हैं और बिहार युवा अधिवक्ता कल्याण समिति के भी हम जिला व्यवहार न्यायालय सासाराम शाखा के भी अध्यक्ष हैं। तो हम अपने गए टेबल पर और हमने आवेदन टाइप कराकर और तुरंत हम नगर थाना सासाराम को हमने आवेदन दिया। वो लोग 2 दिन के बाद हमको बता रहे हैं, 23 तारीख को बता रहे हैं कि आपका सनहा दर्ज किया गया है और इंक्वायरी किया जाएगा। और एक धर्मेंद्र सिंह नाम के दरोगा हैं, वो कामाख्या नारायण सिंह, उन्हीं को डिप्यूट किए हुए हैं कि इंक्वायरी करके फिर केस किया जाएगा। हम भ्रष्टाचार के खिलाफ में जो लड़ाई लड़ते रहे हैं, चाहे सरकारी हॉस्पिटल हो या नगर निगम सासाराम जो जल जमाव, गंदगी की समस्या, भ्रष्टाचार का जो हो, या शराब जो अवैध बिक्री होता है, हम तमाम में हम यूरिया खाद के लिए हम जिला कृषि अधिकारी के खिलाफ में भी आवाज उठाए हैं। एजेंसी वाले जो ब्लैक मार्केटिंग करा रहे हैं उनके खिलाफ भी आवाज उठाए हुए हैं। पीएम मोदी जी का हमने पुतला भी जलाया था कुछ दिन पहले ही। सर, आप सरकारी व्यवस्था में चल रही भ्रष्टाचार और जो समाज में जो कमियां व्याप्त हैं, आप उसके विरुद्ध लड़ाई लड़ते हैं। आपके अनुसार आपको क्या लगता है कि आपके दुश्मन कौन लोग हो सकते हैं? किसी भ्रष्टाचारी के, किसी गलत काम करने वाले के खिलाफ में हम जो लड़ाई लड़ रहे हैं, उसी में वही लोगों का हाथ है। हो सकता है कि जब प्रशासन इतना लेट कर रहा है तो हो सकता है कि प्रशासन के उच्च पदाधिकारी के लोग ही हों। क्या आप इस धमकी के बाद भ्रष्टाचार को या फिर जो समाज में जो कमियां हैं जिसको आप उजागर करते हैं, कि क्या अब आप इसको उजागर करना छोड़ देंगे? हम छोड़ेंगे नहीं, लेकिन कुछ दिन के लिए रुकावट है। अभी कौन व्यक्ति है, कौन अपराधी है, लेकिन हम आम जनता के समस्या में और भ्रष्टाचार के खिलाफ में आगे भी लड़ते रहेंगे, चाहे मेरा जान कहीं नहीं चली जाए।